हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने जा रहा हूँ दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट अभी अभी जस्ट रिलीज हुआ है। तो चलिए बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग को बताते हैं कि दिल्ली पुलिस का रिजल्ट कैसे चेक करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग को क्रोम ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पे क्रोम ओपन कर ले रहा हूँ। देखिए मैं यहाँ पे क्रोम ओपन कर रहा हूँ। क्रोम ओपन होने के बाद यहाँ पे सर्च करना हम लोग को सरकारी रिजल्ट। देखिए मैं यहाँ पे सर्च कर ले रहा हूँ, सरकारी रिजल्ट लेके मैं सर्च कर दिया। कुछ इस तरह का फेस आप लोग के सामने खुल जाएगा। सर्च करने के बाद तो हम लोग को एसएससी पे क्लिक करना है, जैसा मैं पिछला वीडियो में बता चुका था। तो मैं यहाँ पे एसएससी पे क्लिक कर रहा हूँ। हम लोग को स्क्रॉल करके सबसे नीचे जाना है, सबसे नीचे भाई। देखिए मैं यहाँ पे आ गया और देखिए यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन दिख रहा होगा आप लोग को, एसएससी दिल्ली पुलिस मिनिस्ट्रल टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट 2023। हम लोग को कुछ नहीं करना है, इसी पे हम लोग को क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया। देखिए क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आना है। और यहाँ पे देखिए आप लोग को सेकेंड ऑप्शन दिख रहा होगा, डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट। तो हम लोग को क्लिक है जो दिख रहा है उसके सामने, इसी पे हम लोग को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ डाउनलोड का ऑप्शन मांगेगा, तो हम लोग को डाउनलोड अगेन पे चिप देना है। तो इतना करने के बाद मेरा फाइनली जो रिजल्ट टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है वो डाउनलोड हो चुका होगा मेरे गैलरी में, और यहाँ पर भी खुल जाएगा, तो आप लोग देख लीजिएगा। चलिए मैं वेट कर ले रहा हूँ। देखिए यहाँ पे खुल के आ गया रिजल्ट। देखिए सबका वन सीरियल नंबर दिया, रोल नंबर दिया हुआ है। इतना सारे लोगों का है, 25 पेज में है। तो आप लोग अपना अपना चेक कर सकते हैं इसमें से। देखिए भाई साहब इतना है। तो आप लोग इसमें से अपना रोल नंबर और सीरियल नंबर देख सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जय हिंद।